मैंने बनाना है गाइस। यहाँ में थरोई, यहाँ में लाई पत्ता, यहाँ में है मणिपुर का ट्रेडिशनल हवाई जार। इसको बोलता है, क्या बोलता है इंग्लिश में मुझे मालूम, हिंदी में मालूम नहीं। मणिपुरी में इसको हवाई जार बोलता है, और नेपाली में किनिमा बोलता है। और यहाँ पे है हम लोग ने क्यूकम्बर थोड़ा कट करके रखा है, हम लोग खा रहा है। अभी दिन का 9:30 हो गया है अभी टाइम तो ना। ये स्नेल खा रहा है। मणिपुरी लैंग्वेज में इसको थरोई बोलता है, नेपाली में भी थरोई बोल रहा है, पता नहीं, लेकिन हिंदी में मालूम नहीं है। तो इंग्लिश में इसको स्नेल बोलता है। नहीं अब चल पड़े लाइक